हाय गाइस, तो जैसे कि नेक्स्ट वीडियो में आप लोग को मैंने दिखाया था कि हम लोगों की अजमेर शरीफ वाली ट्रेन छूट गई है। उसके बाद गैस हम लोग का इतना गंदा दिन गया, हम लोगों ने कभी नहीं सोचा था ये लास्ट ट्रेन थी जो हम लोगों ने मिस नहीं की। ट्रेन तो हमें मिल गया लेकिन डिब्बा हमें जनरल मिला था। जो जनरल बॉक्स होता है ना, उसमें बैठ के गए थे, मैं लड़ाई भी हो गई थी। ऐसे ऐसे लोग होते हैं ना, क्या बताऊं। हमारे पास कोई ऑप्शन नहीं था, इसलिए हमें इसमें सफर करना पड़ा। उसके बाद जैसे तैसे करके हमारा दिन गुजरा, रात गुजरा। उसके बाद हम लोग अजमेर शरीफ पहुंचे। सॉरी गाइस, दिन नहीं गुजरा, सिर्फ रात गुजरा, क्योंकि शाम में तो हमने ट्रेन पकड़ी थी। रात के 2 बजे हम लोग अजमेर शरीफ पहुंचे। उसके बाद होटल में गए। उसके बाद हमें लगी थी जोरों से भूख, तो हम लोग निकल गए नीचे की ओर। उसके बाद हम लोग ने देखा दरगाह, तो हमें देख के बहुत सुकून मिला। हमने सोचा कल तो यहाँ आना ही है, बहुत मजा आएगा। रात के 2 बजे गए, सब चीज ऑफ हो चुका था, तो जो मिला हम लोगों ने वही सुकून से खा लिया। पूरी वीडियो का इस कम्युनिटी पोस्ट में जाके चेक कर दे, नीचे लिंक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। इस वीडियो को लाइक कर देना और आइसक्रीम किस किस को पसंद है कमेंट कर देना। बाय बाय।